अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू हानियाज़ किचन। आज हम बनाएंगे आलू के पैनकेक्स। बड़े ही आसान से हैं, आप चाहे नाश्ते में बना के खाइए, शाम की चाय के साथ एंजॉय कीजिए, सभी तरीके से बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए हम ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करेंगे और मैं दुआ करती हूँ कि रेसिपी आपको बहुत पसंद आए। तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले इसके लिए हम आलू ले लेते हैं। मैंने यहाँ 2 जो है बहुत ज़्यादा बड़े नहीं हैं, छोटे आलू ही हैं। आलू लेकर मैंने इसे अच्छा सा ग्रेट कर लिया है और आलू को जो हमारा ग्रेटर का जो मोटा वाला बड़ा वाला हिस्सा होता है, जो बड़े स्लाइसेस हमारे जो बड़े ग्रेट होते हैं, बड़े साइड से आप आलू को जो है ग्रेट कर लें और उसका पानी जो है निचोड़ के निकाल के आलू को फ़ौरन ही आप ठंडे पानी में डाल दीजिए। इस तरीके से सारे आलू के जो है आप पानी निचोड़ के ठंडे पानी में डालिए। अब ठंडे पानी में डालने के बाद में अगेन हमें उसे निचोड़ के सेकेंड टाइम फिर हम इसे ठंडे पानी में डालेंगे। ये जो हम ट्वाइस ये स्टेप करते हैं, करने से होता ये है कि आलू का जितना एक्सेस स्टार्च होता है वो निकल जाता है। तो अगेन जब दूसरी बार आप आलू को भिगा पानी में जो है डिप कर लें, उसके बाद आप इसे अच्छे से निचोड़िए। बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं रह जाना चाहिए। मैं आपको एक पेपर टॉवल उसके ऊपर रख के दिखा देती हूँ। देखिए, नहीं के बराबर उसके अंदर पानी रह जाएगा। इस तरीके से आपको उसे अच्छे से सुखा लेना है और उसके बाद हम इसके अंदर डाल देंगे ग्रेट किए हुए गाजर, थोड़ी सी हरी मिर्चें और हरा धनिया। उसके साथ जाएंगे कुछ मसाले जैसे चिली फ्लेक्स, सॉल्ट, गार्लिक पाउडर, ओरिगेनो और ब्लैक पेपर। ये हम डाल दीजिए इसके अंदर और इसके साथ हम डालेंगे एक अंडा। अंडा डालने के बाद में हमारा नेक्स्ट है मैदा एंड कॉर्नफ्लावर। 1 चम्मच मैदा और 1 चम्मच हमने कॉर्नफ्लावर ले लिया है। ये डालने के बाद में आप इसे अच्छे से कर लीजिए मिक्स। ये देखिए, एक अच्छा सा हमारा बैटर तैयार हो गया है। अब हम एक काम करते हैं कि हम फ्राइंग पैन रख देते हैं। फ्राइंग पैन में थोड़ा सा तेल डाल दीजिए। बटर ऑप्शनल है, नहीं डालना है आप मत डालिए, सिर्फ तेल डाल दीजिए। और उसके बाद में जैसे थोड़ा सा गर्म हो जाए, आप इसके अंदर जो हमने आलू का जो हमने ये बैटर तैयार किया है, आप उसे फ्राइंग पैन में डाल दीजिए। अच्छे से स्प्रेड कर लीजिए, एक पैनकेक की तरह वो हो जाए। और फिर हम इसे रख देंगे पकने के लिए। अच्छे से एक मतलब जब आप स्प्रेड करें उसे, तो ध्यान दीजिए कि सब तरफ से यूनिफॉर्म हो। अब इसके अंदर हम थोड़े से जो है वो सेसमे सीड्स यानी तिल के जो दाने होते हैं, हम इसके ऊपर थोड़ा सा तिल स्प्रिंकल कर लेंगे और अब इसे हम ढक्कन लगाकर छोड़ देंगे पकने के लिए। 3 से 4 मिनट हमें एक साइड पर लग जाएगा। और ये देखिए, एक साइड पर आई थिंक ये हो चुका है एंड इसे हम चेक कर लेते हैं। अगर एक साइड हमारा अच्छा सा ब्राउन हो गया है, तब हम इसे फ्लिप कर लेंगे और दूसरी साइड पर भी अच्छे से इसे हम पका लेंगे। आप इसे ढककर पका लीजिए एंड देखिए, थोड़ी सी देर में ये तैयार हो जाते हैं। तो अगर आपको ये मेरे आलू के पैनकेक्स जो है पसंद आए हों, तो आप लाइक का बटन ज़रूर दबाइए। एंड अगर आप जो है मेरे चैनल पर नए हैं और आपने सब्सक्राइब ना किया हो, तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। और ये देखिए, आप इसे बना लीजिए एंड गर्मा गर्म खाइए, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। बहुत सिंपल है बनाने में। तो मैं दुआ कर रही हूँ कि ये रेसिपी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई हो एंड आप मेरे चैनल को, मेरी रेसिपीज़ को आप फैमिली एंड फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कीजिए एंड एंजॉय कीजिए। मिलते हैं इंशाल्लाह अगली बार एक और बेहतरीन सी रेसिपी के साथ। टिल देन, अल्लाह हाफिज़।